नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही असरदार और प्राचीन घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जो खांसी से राहत दिलाने के लिए बहुत ही शानदार है। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो यह नुस्खा आपके लिए एकदम सही साबित होगा। यह एक बेहतरीन मिश्रण है जो सिर्फ कुछ साधारण चीजों से तैयार किया जाता है। आपको चाहिए काली मिर्च, काला नमक, सौंठ, अजवाइन और गुड़। काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच, काला नमक पाउडर आधा चम्मच, सौंठ पाउडर 4 चम्मच, अजवाइन पाउडर 1 चम्मच और गुड़ 250 ग्राम। अब इन सभी चीजों को एक साथ अच्छे से मिला लीजिए। अब इन सबको हल्का गर्म करने के लिए धीमी आंच पर रखिए। जब यह मिश्रण हल्का गर्म हो जाए तो इसे कांच के बर्तन में भरकर रख लीजिए। ध्यान रखिए, गर्म होने के बाद इसे ठंडा कर लीजिए। अब यह दवा तैयार है। आपको इसे रोज सुबह और शाम 1-1 चम्मच खाना है। याद रखें, दवा खाने के तुरंत बाद पानी या ठंडी चीजें नहीं पीना चाहिए। खासकर शाम को इसे लेने के बाद पानी का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, बस कुल्ला करके सो जाएं। आपको पहले दिन से ही इसका असर दिखने लगेगा और कुछ ही दिनों में खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। बस 1 सप्ताह में आपको पूरी राहत मिल जाएगी। यह घरेलू नुस्खा जितना आसान है उतना ही प्रभावी भी। तो अगली बार जब आपको खांसी हो तो इस नुस्खे को जरूर आजमाइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए, और अगर आप चाहते हैं कि और भी ऐसे आसान और असरदार घरेलू नुस्खे जानें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।